अरे चंदू ने दानों को कैसे लाके खड़ा? तू इधर ये दाने पड़े हैं। मैं कबूतर को अंदर चुकाऊंगा बहुत। अंदर चुकाएगा? हाँ। किस लिए चुकाएगा? बहुत बारिश हो रही है। बारिश हो रही है? हाँ। अरे ये सही बोल रहा है चंदू, इधर बहुत बारिश हो रही है। जमीन में भी पानी है। हाँ अच्छा तू अंदर चुका, फिर चुका अंदर। पहले वीडियो को लाइक करो। वीडियो को लाइक? हाँ। तो भाई ये वीडियो को लाइक कर दो, अब चुका के दिखा फिर। ये दाने अंदर चुकाएगा, खोल के चुका है, जल्दी से चुका। ये अंदर डाल ला दाने, ये देखो ये डाल दिए इसने। भाई साहब कबूतरों के लॉफ्ट में भी पानी है। तो वीडियो को लाइक कर देना।